my name is Neelam. Today we start our next topic of unit number 2, that is homeostasis in humans. Human is a very much complex animal and it has a lot of system to perform specific function of the body. And every system consists of different type of organs. Human have a very well developed and specialized system for the removal of extra amount of water, salt and metabolic waste from the body. And this system maintains the homeostasis in human body. In human, there are different organs which work together to perform the function of homeostasis. First is lungs, second is skin, and third is kidney. As we all know, in previous chapter we have discussed the gaseous exchange in humans and gaseous exchange in plant. In human we have discussed or learned the structure of lungs, and we see that when we inhale the air into the lungs, gaseous exchange at alveoli level, and it bind oxygen to the blood and remove carbon dioxide from the body. So lungs remove excess amount of carbon dioxide from the body and keep it in balance. So lungs jo hote hain ya aapki body ke andar carbon dioxide ki quantity ko excess quantity ko remove karte hain aur aapki body ke andar carbon dioxide ki concentration ko balance mein rakhte hain. Second organ which perform the process of homeostasis in human body is skin. Skin perform role in the maintenance of body temperature and also remove excess water and salt. Skin jo hai wo ek to aapke body temperature ko maintain rakhti hai, thermoregulation ko maintain rakhti hai. Secondly, ye aapki body ke andar osmoregulation ko bhi maintain rakhti hai. Mean ye aapki body ke andar excess amount of water or salt ko sweating or perspiration ke through remove karti hai. Third organ which help in the homeostasis is kidney. Kidney filter excess water, salt, urea, uric acid from the blood and form urine. अब किडनी जो है वो आपके ब्लड के अंदर एक्सेस अमाउंट ऑफ वाटर, सोल्ट और यूरिया और यूरिक एसिड को रिमूव करता है और यूरिन फॉर्मेशन करता है और उसको आपकी बॉडी में से एलिमिनेट करता है. सो इस तरह अगर ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमन के अंदर 3 मुख्तलिफ ऑर्गन्स हैं जो कि आपकी बॉडी को होम्योस्टेसिस में रखते हैं. नंबर 1 इज लंग्स, सेकेंड इज स्किन एंड थर्ड 1 इज किडनीज. फर्स्ट वी डिस्कस द स्किन. We know that our skin consists of 2 layers. Human skin जो है वो उसकी 2 layers होती हैं. First layer को आप epidermis बोलते हैं. And epidermis is the outermost protective layer without blood vessel. ठीक है, तो पहली layer जो है क्योंकि ये upper surface पे present है इसे epidermis बोलेंगे. Epi mean upper होता है, dermis mean skin होता है. और इसके अंदर ब्लड वेसल्स जो हैं वो नहीं अवेलेबल होती. सेकेंड लेयर जो है स्किन की वो डर्मिस कहलाती है और ये इनर लेयर होती है जिसके अंदर आपके पास ब्लड वेसल्स भी हैं, सेंसरी नर्व्स एंडिंग्स भी हैं, स्वेट एंड ऑयल ग्लैंड्स भी हैं, हेयर्स एंड फैट सेल्स भी प्रेजेंट होते हैं. तो अपर लेयर को एपिडर्मिस बोलेंगे और सेकेंड लेयर को हम डर्मिस बोलेंगे. स्किन जो है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट फंक्शन परफॉर्म करती है और आपकी बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करने में हेल्प करती है. द थिन लेयर ऑफ द फैट सेल्स इन द डर्मिस इंसुलेट द बॉडी. हमने कहा कि डर्मिस जो है जो सेकेंड लेयर ऑफ स्किन है उसके अंदर फैट सेल अवेलेबल होते हैं और वो फैट सेल आपकी बॉडी के टेम्परेचर को इंसुलेट करने में हेल्प करते हैं. Contraction of the small muscles attached to the hair form goosebumps. It create an insulating blanket of warm air. Similarly, skin help in providing cooling effect when sweating is produced by sweat glands and excess body heat escape through evaporation. इसका मतलब है कि एक तो स्किन आपकी बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन रखती है, सेकेंडली ये आपकी बॉडी को
cooling effect deti hai through sweating. Metabolic waste such as excess amount of water and salt, urea and uric acid are also removed through skin by the process of sweating. तो स्किन जो है, हमने इसकी इंटरनल और एक्सटर्नल स्ट्रक्चर स्टडी किया कि स्किन के अंदर दो लेयर्स होती हैं. पहली लेयर को आप एपिडर्मिस बोलते हैं और दूसरी लेयर को आप डर्मिस कहते हैं. स्किन जो है वो आपकी बॉडी के अंदर तीन फंक्शंस परफॉर्म करती है. पहला, ये आपके बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करती है. सेकेंडली, ये आपकी बॉडी के अंदर सॉल्ट और वाटर की कंसंट्रेशन को मेंटेन रखती है, मीन ऑस्मो रेगुलेशन में हेल्प करती है. और थर्डली, ये आपको कूलिंग इफेक्ट देती है बाय द प्रोसेस ऑफ इवेपोरेशन. थर्ड ऑर्गन जो आपकी बॉडी को होम्योस्टेसिस पे रखता है वो आपके लंग्स हैं. लंग्स की जो डिटेल स्टडी थी वो हम लोगों ने यूनिट नंबर 1 में की, जिसमें हमने कहा था कि लंग्स जो हैं वो आपकी बॉडी के अंदर चेस्ट कैविटी में प्रेजेंट होते हैं और इन्हें रिब केज जो है वो इनक्लोज करता है. राइट लंग्स जो हैं वो साइज में जो है वो लार्ज होता है, जबकि लेफ्ट लंग्स जो हैं वो आपकी साइज में छोटा होता है. इसके अलावा आपने पढ़ा था कि इसके बाहर दो मेम्ब्रेन्स होती हैं जो कि लंग्स को प्रोटेक्ट करती हैं और उसे कंट्रैक्ट होने में और एक्सपैंड होने में मदद देती हैं. आज हम स्टडी करेंगे कुछ और इसके फंक्शन के बारे में कि लंग्स जो हैं वो किस तरह कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन को आपके ब्लड के अंदर रेगुलेट करता है या मेंटेन करता है. ओवर सेल प्रोड्यूस कार्बन डाइऑक्साइड व्हेन दे परफॉर्म सेलुलर रेस्पिरेशन. फ्रॉम सेल कार्बन डाइऑक्साइड डिफ्यूजेस इनटू द टिश्यू फ्लूइड एंड फ्रॉम देयर इनटू ब्लड. ब्लड कैरीज कार्बन डाइऑक्साइड टू लंग्स फ्रॉम वेयर इट इज रिमूव्ड इन एयर. तो हमने बात की कि आपकी बॉडी के अंदर जो सेल्स हैं वो सेलुलर रेस्पिरेशन के थ्रू कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करते हैं, जिन्हें सेल से आपकी बॉडी फ्लूइड के अंदर या टिश्यू फ्लूइड के अंदर रिमूव किया जाता है और फिर वहाँ से आपके ब्लड में शामिल हो जाते हैं. और ब्लड जब आपका लंग्स में आता है तो लंग्स जो हैं उस एक्सेस अमाउंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड को हवा के थ्रू आपकी बॉडी में से रिमूव कर देते हैं. तो आज आप लोगों ने जो नेक्स्ट टॉपिक स्टडी किया वो था होम्योस्टेसिस इन ह्यूमन, जिसमें हमने पढ़ा कि इंसान के अंदर जो है वो एक स्पेसिफिक सिस्टम है जिसके अंदर तीन ऑर्गन्स फंक्शन कर रहे हैं. तीन ऑर्गन काम कर रहे हैं, आपकी स्किन, आपके लंग्स और आपकी किडनी. और ये आपकी बॉडी के अंदर एक्सेस अमाउंट ऑफ वेस्ट प्रोडक्ट्स को रिमूव करती है और आपकी बॉडी को होम्योस्टेसिस पे रखती है. और मुझे उम्मीद है आपको ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा. शुक्रिया. अल्लाह हाफिज़.